हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आप देख रहे हैं टेक अमन यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है अमन। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करेंगे और एक क्विक रिव्यू करेंगे OnePlus की तरफ से जो ब्लूटूथ हैंडसेट आता है बुलेट जेड। तो गाइस ये जो ब्लूटूथ एयरफोन्स आता है, तो आज की इस वीडियो में आपको एक क्विक अनबॉक्सिंग देखने को मिलेगा और साथ ही में इसका रिव्यू भी मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगा। तो गाइस वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी को बोलना चाहता हूं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपको वीडियो के नीचे जो लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है उस पर क्लिक कर दें और उसके बगल में आपको एक बेल का आइकन भी दिखेगा, उस पर भी क्लिक कर दें। गाइस बिना आपका समय गवाए चलिए आज की वीडियो शुरू करें। तो गाइस बॉक्स पैकेजिंग आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिलता है। सिंपल सा ऊपर आपको OnePlus का ब्रांडिंग दिया गया है और ब्रांडिंग के साथ ही अगर मैं आपको नीचे दिखाऊं गाइस तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा गया है अगर आप इसको 10 मिनट चार्ज करोगे ना तो ये आपको 10 आवर्स का प्लेबैक टाइम देगा और अगर आप इसको फुल चार्ज करके यूज करोगे तो ये कंटिन्यू आपको 20 आवर्स का प्लेबैक टाइम देगा। और गाइस यहाँ पे भी कुछ नहीं, सिंपल सा OnePlus का ब्रांडिंग दिया गया है। और पीछे की साइड दिखाऊं तो इसके कुछ डिटेल्स वगैरह दिए गए जैसे वॉप चार्ज है, लॉन्ग बैटरी लाइफ है, मैग्नेट कंट्रोल है, मतलब मैग्नेटिक कंट्रोल है, वो सभी मैं आपको बताऊंगा। उसी के साथ साथ वाटर प्रूफ भी है ये और उसी के साथ क्विक स्विच भी है। अगर आप दो डिवाइस यूज करना चाहते हो तो आप सिंपल सा स्विच कर सकते हो इसी से। और लो लेटेंसी मोड वगैरह भी इसमें दिया गया है आपको। और नीचे की साइड अगर कुछ डिटेल्स वगैरह दिखाऊं, ओ सॉरी मेड इन चाइना है क्या, चलो छोड़ो, मेरा काम तो कंट्री को सिर्फ यहाँ पे GST देने तक था, मैंने अपना यहाँ पे टैक्स दे दिया है, बाद बाकी सामान कहीं का हो। तो गाइस यहाँ पे कुछ डिटेल्स वगैरह दिए गए जैसे कि इसका मॉडल नंबर, उसी के बाद इसमें मैक्सिमम प्राइस वगैरह बता रखा है 2190 रुपये है। तो गाइस इसमें और कुछ खास तो है नहीं, तो चलिए इसको मैं आप सभी को अनबॉक्स करके दिखाता हूँ। तो गाइस चलिए मैं इसको यहाँ से अभी अनरैप कर देता हूँ। इस पर ना एक प्लास्टिक का कवर लगा हुआ है, चलिए यहाँ से इसको करते हैं। तो गाइस यहाँ से इसको हमने हटा दिया है और इसको हम ओपन करते हैं, ऊपर से ओपन होगा। तो गाइस फाइनली इसे मैंने अनबॉक्स कर दिया और इसको अनबॉक्स करने में जितना एफर्ट्स लगा है ना, मुझे नहीं लगता आज तक मैंने जितनी भी चीज़ों की अनबॉक्सिंग्स वगैरह करी है उसमें एफर्ट्स लगा होगा। और अभी भी इसको बहुत टाइटली पैक किया गया है। काम करता हूँ, ऐसी अनबॉक्सिंग आप पहली बार देख रहे हो लग रहा है जिंदगी में। तो इसको मैं रख देता हूँ साइड में। स्वच्छ भारत अभियान, एक मिशन स्वच्छ भारत। तो गाइस उसके बाद जब आप इसको ओपन करोगे ना तो आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा। और चलिए इसको ऊपर की साइड निकाल लेते हैं। तो ये हमारा मेन जो एयरफोन है वो है ब्लूटूथ एयरफोन, इसको साइड में रखते हैं। और यहाँ पे यूजर गाइड और एक्सेसरीज वगैरह कुछ बताया गया है, तो इसमें देखते हैं हमें क्या अंदर देखने को मिलता है। ओके तो गाइज आपको इसमें एक केबल दिया जाता है चार्ज करने के लिए। और केबल की बात करें तो ये आपको टाइप सी केबल देखने को मिलता है जैसे कि देख सकते हैं। और टाइप सी केबल आपको ब्लूटूथ एयरफोन्स में कम ही देखने को मिलता है। उसी के साथ साथ आपको इसमें 2 पेयर्स दिया गया एयर टिप्स का, मेरे ख्याल से इसमें मीडियम लगा होगा और इसमें आपको स्मॉल और लार्ज एयर टिप्स अवेलेबल किया गया है। अपने एयर के हिसाब से आप इनको एडजस्ट कर सकते हो। तो गाइज इसमें और क्या है देखिए, अगर हम ये बॉक्स दूसरे साइड से भी ओपन होता है, तो दूसरी साइड में आपको इसमें यूजर मैनुअल दिया गया है। और देखते हैं और कुछ भी है क्या। तो गाइस इसमें कुछ आपको कागज पत्र दिया गया है, तो आप चाहे तो इसको देख सकते हैं, वरना इसको मैं साइड में ही रख देता हूँ। ये आपको एक तो दिया गया चाइनीज में, जैसा कि देख सकते हैं इसमें चाइनीज लैंग्वेज में भी लिखा गया और इंग्लिश, चाइनीज और इंग्लिश दोनों मिक्स ही है। और यहाँ पे एक रेड केबल क्लब है, ये पता नहीं केबल है, ये पता नहीं इनका कुछ होता होगा, चलो मुझे तो नहीं पता, मैं साइड में रख देता हूँ। हम आते हैं अपना मेन जो हमारा ब्लूटूथ एयरफोन है इस पे। और चलिए इसको निकाल के दिखाता हूँ मैं आप सभी को। गाइस देख सकते हैं आपको ये जो नेक बैंड टाइप का मिलता है, तो ये पूरा टैंगल फ्री है। ये देखिए आप इसको कितना भी कुछ भी कर दीजिए, कुछ नहीं होने वाला, ये पूरा आपको टैंगल फ्री देखने को मिलता है। और उसी के साथ साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ऑन ऑफ का आपको यहाँ पे बटन दिया गया है। और चार्जिंग पोर्ट की बात करूँ तो आप सिंपल सा यहाँ से इसको चार्ज कर सकते हो, ये देख सकते हो।
चार्जिंग हो जाएगा यहाँ से। और साथ ही में दूसरी साइड दिखाऊं तो इस साइड में आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलता, ये पूरा खाली है। आप सोच रहे होंगे कि इसमें वॉल्यूम बटन्स वगैरह कहाँ हैं, तो आपको देखिए यहाँ पे वॉल्यूम बटन्स वगैरह दिया जाता है। आप वॉल्यूम बढ़ा सकते हो, कम कर सकते हो, कॉल को रिसीव कर सकते हो और कॉल को कट भी यहीं से डायरेक्टली कर सकते हो। तो गाइस पेयरिंग करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपल से अपने मोबाइल में ब्लूटूथ ऑन कर लीजिए। और उसके बाद अगर मैं यहाँ दिखाऊँ ना तो आप देखिए ये अभी ऑफ है। जैसे मैं इन दोनों को अलग करता हूँ, ये देखिए ऑन हो गया है और इसी के साथ साथ ये पेयरिंग मोड में आ गया है। पेयरिंग मोड में अगर नाम की बात करें तो यहाँ पे आपको OP OnePlus हेडसेट करके आएगा, तो आपको इस पे क्लिक करना है सिंपल सा। तो गाइस जैसे कि आप सभी देख सकते हैं, ये सिंपली आप ऐसे इस तरीके से इसको कनेक्ट कर सकते हैं। आपको कुछ नहीं करना होगा, आप इस बटन को थोड़ी देर 4 से 5 सेकंड प्रेस करके रखोगे, पेयरिंग मोड में ये चला जाएगा और उसके बाद आप इसे बड़ी आसानी से कनेक्ट कर पाओगे। तो चलिए गाइस मैं इसको यूज करता हूँ और उसके बाद आपको एक क्विक रिव्यू देता हूँ। तो गाइस जैसे कि आप सभी ने अनबॉक्सिंग तो देखा ही, तो चलिए मैं यहाँ पे ना एक सॉन्ग प्ले करके देखता हूँ कि इसमें इसका बेस कैसा है, ट्रबल कैसा है, ये सारी चीज़ें। तो मैं यहाँ पे एक सॉन्ग को प्ले कर लेता हूँ और मैं कौन सा सॉन्ग सुनूँ। हाँ तो ये अपने रिया भैया का सॉन्ग है, मैं गरीब हूँ, जैसा कि अभी ट्रेंडिंग में चल रहा था तो उन्होंने सॉन्ग बनाया, तो मैं इसको सुन के आप सभी को बताता हूँ। तो गाइज अगर यहाँ पे सॉन्ग की बात करूँ ना, तो अगर आप इसमें सॉन्ग्स वगैरह सुनोगे ना तो ना ही आपको इसमें ऐसा लगेगा कि बेस इसमें ज़्यादा दिया गया है या फिर ट्रेवल ज़्यादा है। मतलब दोनों बेस और ट्रेवल दोनों जो है वो आपको इक्वल मिलेगा। लाइक अगर आप हैवी बेस के लवर्स हो, लाइक आपको लगता है कि बेस ही चाहिए मुझे जब भी मैं म्यूजिक सुनूं, तो आपके लिए मेरे हिसाब से ये वाला ईयरफोन सही नहीं है, क्योंकि ये 2000 रुपीज़ का आता है। इससे कम प्राइस में ही आपको हैवी बेस वाले भी ईयरफोन्स जो होते हैं ब्लूटूथ वाले वो देखने को मिल जाता है। तो गाइस साउंड क्वालिटी तो यहाँ पे ठीक ठाक है, लेकिन यहाँ पे ना मुझे एक कमी लगा। लाइक यहाँ पे एक प्रॉब्लम मुझे ये लगा कि जब भी आप इसको फुल वॉल्यूम पे सुनोगे ना, तो आपके अगर लाइक मेट्रो वगैरह में अगर आप ट्रैवल करते हो या फिर बस वगैरह में, तो आपके बगल में जो बंदा बैठा हुआ है ना, तो जो भी आप सॉन्ग सुन रहे हो वो सॉन्ग उसको भी सुनाई देगा। इससे जो सॉन्ग चलता है वो बगल वाले बंदे को भी सुनाई देता है, क्योंकि इसका साउंड इतना तेज है और ये पता नहीं किस हिसाब से इसे एडजस्ट किया गया है। और गाइस ओवरऑल इसकी क्वालिटी की बात करूँ ना तो बिल्ड क्वालिटी भी काफी बढ़िया है। बस इसमें मुझे एक और प्रॉब्लम ये देखने को मिला, लाइक अगर नॉर्मली आप म्यूजिक सुन रहे हो, ठीक है, अब आप म्यूजिक सुन रहे हो या फिर आप कॉल ले रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, और अगर आपके बगल से कोई बंदा लाइक अगर कोई बंदा बोलता है अरे भाई सुन, तो लाइक ये होता है ना कि हाँ आपको निकालना ही पड़ेगा। तो जब भी आप इसे निकाल के ऐसे इस तरीके से छोड़ोगे ना, तो ये ऑटोमेटिक ही ये कुछ इस तरीके से मैग्नेट हो जाता है, लॉक हो जाता है। और जैसे ये मैग्नेट एक दूसरे से चिपकता है तो आपका ये जो ब्लूटूथ होता है ना, मैं दिखाऊँ, जो आपका ब्लूटूथ है ये डिस्कनेक्ट हो जाता है। यहाँ पे ऑटो फोकस की वजह से नहीं दिख रहा होगा, लेकिन इसमें आपका ब्लूटूथ डिस्कनेक्ट हो जाता है और जैसे ही आप इसे अलग करते हो तो ब्लूटूथ ऑन हो जाता है। लाइक अलग करने से ऑन हो रहा है ये तो बात ठीक है, लेकिन यार इसमें कुछ मुझे अभी लाइक पूरा डीपली नहीं पता कि इसमें कुछ सेटिंग्स वगैरह भी है या इस पर क्या क्या कर सकते हैं। तो गाइस ये सारी चीजें मैं आपको आने वाली वीडियोस में बता दूंगा। लाइक इसमें जो आपको ये बटन्स दिए जाते हैं, इन बटन से भी आप बहुत सारी चीजें कर सकते हो। तो अगर आपको इन सभी बारे में जानना है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, आने वाली वीडियोस में आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को तो अपनी तरफ से एक लाइक करिएगा ही, और इस वीडियो का लाइक हम गाइस रखते हैं 10 लाइक्स का। मुझे उम्मीद है आप आराम से इस वीडियो पे 10 लाइक्स कर दोगे। फिलहाल की वीडियो में इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।